Hello everybody, how are you? Welcome to GeoMind. In this video, we will start the Ordovician period. I've already made the three videos related to Cambrian period. If you want, you can watch them later. Okay. If you like this video, please subscribe, share, and comment down below your thoughts. And this channel is made for geology aspirants, geography aspirants, and aspirants who are interested in UPSC, IFOS, geology or geography as an optional subject. Okay, so let's start. We have already discussed the Cambrian period, and from now on, we will discuss the Ordovician period. Okay, so let's start. Now, Ordovician period is the second period in Paleozoic out of the six periods, and it is as important as Cambrian period. Okay. Now, first let's talk that what is contained in Ordovician period. Now we know the Ordovician period comes under Phanerozoic Eon, which itself has Paleozoic era, and Paleozoic era has Ordovician period. So we know that Paleozoic era has six periods and Ordovician is second from the bottom. I've already discussed the trick to remember the six periods in my previous videos. So if you want to know the trick, you can watch the video later. Okay. I've already discussed the this labeling, that is Eon, Era, Period, Epoch, Age, GSSP. What is GSSP? I've already discussed in previous videos. Okay. So I'm hoping most of you know this terminology, and this is the GSSP, also known as golden spike. And so in Ordovician is divided into three series: lower, middle and upper. Okay, and lower has two stages, middle has two stages, and upper has three stages. It spans from almost 485 or 486 million years to 444 million years, plus minus 1.5 million years. Okay, so let's start now. According to geologist, this is the image of the Ordovician time and what Earth looked like, okay, during that time. So you can see there are four major continents: Gondwana, Baltica, Laurentia, Siberia. Sorry, and there is one microcontinent known as Avalonia. So Avalonia contained parts of Canada and Western Europe. Baltica was mostly Europe. Laurentia was North America. Parts of Canada in Siberia was Siberia. This is a portion of Kazakhstan. This is North China in Gondwana. And Gondwana contains South America, Africa, India, Antarctica, and Sahara Desert. And these yellow lines you can see are the subduction zones. Okay, so this is what Earth looked like during the middle Ordovician period. So introduction lete hain ki hai kya Ordovician period. So this is the second period, yani ki dusra period hai Paleozoic era ka, and began 488 million years ago, following the Cambrian period, which I have already discussed in detail. और खत्म होता है 443 मिलियन ईयर्स. अब इसको आप एब्सोल्यूट एज मत लो, 443 को इसको प्लस माइनस कर सकते हो, तो अपने हिसाब से आप 443 को 445 कर सकते हो एंड 488 को 490 भी कर सकते हो. ठीक है, वो इजी होगा ज़्यादा रिमेंबर करने में, पर आपको एक मोटा मोटा आइडिया होना चाहिए कि कहाँ तक से कहाँ तक स्पैन करता है. ठीक है, सो ऑर्डोविशन की एक खासियत है कि ऑर्डोविशन रॉक्स जो हैं वो डिस्टिंक्शन है इनका, कि ये माउंट एवरेस्ट पे मिलती हैं. तो मुझे लगता है कि बहुत लोगों को पता नहीं होगा कि ये वाला फैक्ट. ठीक है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि माउंट एवरेस्ट पे अगर जाओगे आप तो आपको ऑर्डोविशन रॉक्स वहाँ पर मिलेंगी. ठीक है, ऑर्डोविशन का नाम दिया था चार्ल्स लैपवर्थ, इंग्लिश जियोलॉजिस्ट थे ये भी. हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि एडम सेडविक
वो भी इंग्लिश जियोलॉजिस्ट थे, तो उन्होंने 1835 में कैम्ब्रियन पीरियड का नाम रखा था। वेल्स जो कि रोमन नेम है कैम्ब्रिया का, वेल्स पाया जाता है इंग्लैंड में। वेल्स जो एरिया है, रीजन है, वो इंग्लैंड का रीजन है, ठीक है। वैसे ही ओडोविशन नाम दिया था इन्होंने, और ओडोविस ओडोविस जो एक ट्राइब था, सेल्टिक ट्राइब, ठीक है। सेल्टिक ट्राइब यानी कि पुराने जमाने में जो इंग्लैंड हो गया और इंग्लैंड के आसपास जो भी रीजन था उसको सेल्टिक बोला जाता था। तो सेल्टिक ट्राइब था एक, ओडोविस ट्राइब नाम, ओडोविस नाम था उस ट्राइब का, जनजाति का। तो वहीं से इंग्लिश जियोलॉजिस्ट ने इसका नाम ओडोविशन रखा, ठीक है, इन 1879। ओडोविशन पीरियड इज ऑल्सो कैरेक्टराइज बाई इंटेंस डाइवर्सिफिकेशन। तो हमने कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन पढ़ा था कि कैसे कैसे फाइला एकदम से इमर्ज हुए ऑक्सीजन के कारण और अदर नंबर ऑफ रीजन के कारण। तो ओडोविशन पीरियड में जो इंटेंस डाइवर्स ओडोविशन पीरियड में भी एक इंटेंस डाइवर्सिफिकेशन हुआ, और जो एक ऑफशूट था कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन का, ठीक है। तो वहां पे इसका मतलब ये है कि इंक्रीज इन नंबर ऑफ स्पीशीज, ठीक है। तो कैम्ब्रियन पीरियड में तो फाइला अपेयर हुए, और यहाँ पे भी फाइला अपेयर हुए, लेकिन साथ ही साथ जो इन स्पीशीज थी वो भी बहुत ज्यादा उनका डाइवर्सिफिकेशन होने लगा। तो इसी डाइवर्सिफिकेशन को हम ऑर्डोविशन रेडिएशन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। दिस इवेंट प्रेसिपिटेटेड द अपेयरेंस ऑफ ऑलमोस्ट एवरी मॉडर्न फाइलम, ठीक है। तो जितना भी मॉडर्न फाइलम है, हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि 30, लगभग 30 फाइलम्स अभी हैं हम जानते हैं, और 9 मोस्ट इंपोर्टेंट फाइलम है। तो लगभग सारे मॉडर्न फाइलम का अपेयरेंस वैसे यहीं से स्टार्ट हुआ। वैसे कैम्ब्रियन में भी हुआ था, लेकिन ऑर्डोविशन में और ज्यादा फाइलम आ चुके थे। तो फाइलम का मीनिंग क्या होता है कि ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म हैविंग सेम बॉडी प्लान। फॉर एग्जांपल आर्थ्रोपॉड होते हैं तो उनके अपेंडेजेस होते हैं, कॉर्डेट होते हैं तो कॉर्डेट जैसे हम हो गए, ठीक है, एनिमल्स हो गए जिनकी एक वर्टिब्रेट होती है, ठीक है। तो कॉर्डेट के अंदर भी अलग अलग आती हैं, वो बायोलॉजी में डिस्कस करते हैं, तो वो टॉपिक अभी यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे, सॉरी। सो ऑर्डोविशन सीज वर फिल्ड विद डाइवर्स असेंबलेजेस ऑफ इनवर्टिब्रेट, ठीक है। तो इनवर्टिब्रेट आ चुके थे, जैसे कि ब्रैकेपॉड जिनको लैम शेल भी बोलते हैं, ब्रायोजोन्स, ठीक है, स्मॉल कॉलोनियल एनिमल्स दैट प्रोड्यूस अ स्केलेटन फ्रेमवर्क ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। ट्रायलोबाइट हो गया अपना, तो ट्रायलोबाइट वैसे कैम्ब्रियन में आ चुके थे, तो यहाँ पे और डाइवर्सिफिकेशन हो गया था इनका, मोलस्क, एक्नोडर्म्स, ठीक है, वगैरह वगैरह, तो लगभग सारे आ चुके थे। नाउ सो एंड ऑफ ऑर्डोविशन जो पीरियड है वो पहला मास एक्सटिंक्शन बोलते हैं हम। आपने सुना होगा 5 मास एक्सटिंक्शन हुए हैं पूरी पृथ्वी पे इसके जियोलॉजिक टाइम में, और पहला जो मास एक्सटिंक्शन था वो था ऑर्डोविशन पीरियड का। वैसे और भी छोटे छोटे हुए हैं, लेकिन जो रिकॉर्डेड मास एक्सटिंक्शन है, मतलब बहुत ही ज्यादा नंबर में जहाँ स्पीशीज की डेथ हुई है, वो उनको मास एक्सटिंक्शन बोलते हैं। तो ऑर्डोविशन पहला एक्सटिंक्शन है ऐसा, ठीक है। वैसे लार्जेस्ट जो मास एक्सटिंक्शन हुआ है वो परमियन पीरियड के एंड में हुआ है, ठीक है, विच रिजल्टेड इन लॉस ऑफ अबाउट 90% ऑफ देन एग्जिस्टिंग स्पीशीज। तो आप जहाँ देख सकते हो कि कितना बड़ा एक्सटिंक्शन रहा होगा परमियन पीरियड का, लेकिन ऑर्डोविशन पीरियड के एंड में भी एक लार्जेस्ट वन ऑफ द लार्जेस्ट एक्सटिंक्शन हुआ था, तो वो सेकेंड लार्जेस्ट था, ठीक है। उसके बारे में हम आगे भी पढ़ेंगे, तो ये ब्रीफ आइडिया अभी हम दे रहे हैं। नाउ पेलियो ज्योग्राफी की बात करें, अभी हमने डिस्कस किया था कि कैसे कैसे दिखती थी अर्थ, एंड सॉरी मुझे इसको सेट करने में थोड़ा टाइम लग रहा है। हाँ, तो कुछ ऐसे दिखती थी, एंड तो 4 मेजर कॉन्टिनेंट हमने डिस्कस कर लिए कि कैसे कैसे थे, एंड वॉज सेपरेटेड बाय 3 मेजर ओशंस, ठीक है। यानी कि क्या क्या थे 3 मेजर ओशंस, अपना पैंथलासा ओशन तो था ही था, ठीक है। अब आईपीटस ओशन या सी भी बोलते हैं इसको, ठीक है, और एक पेलियोटिथिस सी बिटवीन गोंडवाना, बाल्टिका एंड साइबेरिया, ठीक है। आईपीटस ओशन था अपना लॉरेंशिया और बाल्टिका के बीच, ठीक है। नाउ लॉरेंशिया मेड अप ऑफ प्रेजेंट नॉर्थ अमेरिका, ये तो हमने डिस्कस कर लिया है, ठीक है।
ये भी डिस्कस हो गया है, ठीक है। तो आप एक मोटा मोटा ध्यान रखें कि कैसे कैसे ये था, और ये सबडक्शन जोन भी चल रहा था, मतलब एक्टिव सी फ्लोर स्प्रेडिंग भी हो रही थी वहां पे उस टाइम पे। सी लेवल था, सी लेवल काफी फ्लक्चुएट किया ऑर्डोशन पीरियड में, ठीक है। तो रेट ऑफ सी फ्लोर स्प्रेडिंग रीच मैक्सिमम ड्यूरिंग द ऑर्डोशन पीरियड, ठीक है। टॉल ओशनिक रिजेस वॉज प्रोड्यूस बाय दिस एक्टिविटी, इट इज एवरेज एलिवेशन ऑफ सी फ्लोर एंड फ्लडेड पार्ट ऑफ मेनी कॉन्टिनेंट, ठीक है। तो सी फ्लोर की एक्टिविटी थी वो पीक पे पहुंच गई थी ऑर्डोविशन पीरियड में, मिडिल ऑर्डोविशन पीरियड में। तो सी फ्लोर आपको जानते होंगे कि मिड ओशनिक रिजेस होती हैं, ठीक है, जहाँ से नया सी फ्लोर बनता है, ये लावा इमर्ज हो रहा है, मैग्मा सॉरी इमर्ज हो रहा है, और ये डायरेक्शन इधर की तरफ जाता है, ठीक है, इधर की तरफ जाता है, और बीच में ऐसे रिज टाइप की रिज और वैली स्ट्रक्चर बन जाते हैं। तो ये रिज होती है, ये रिज होती है, और बीच में वैली बन जाती है, ऐसे ऐसे करके नया सी फ्लोर बनता है हमारा, ठीक है। तो सी लेवल फ्लक्चुएट कर रहे थे कंटिन्यूसली ऑर्डोविशियन पीरियड में, एंड अर्ली एंड लेट ऑर्डोविशियन एपोक में 200 मीटर का एलिवेशन आया था, और मिडिल ऑर्डोविशियन एपोक में सॉरी सी लेवल जो हाइस्ट था वो अर्ली एंड लेट ऑर्डोविशन में था, और मिड ऑर्डोविशन में लगभग 200 मीटर का लोअर हो चुका था सी लेवल, ठीक है। तो मोटा मोटा आप देख सकते हो कि सी लेवल क्या है, फ्लक्चुएट कर रहा था, कभी ऊपर जा रहा था, फिर नीचे आ रहा था, फिर ऊपर जा रहा था, और जो एंड ऑफ लेट ऑर्डोविशन है, ठीक है, वहां पे फिर क्या हुआ, सी लेवल फिर प्रोनाउंस फॉल हो गया इसका, लगभग 160 मीटर के आसपास। और आपने देखा होगा कि जो ऑर्डोविशन को हम लेट ऑर्डोविशन को एक ग्लेशिएशन पीरियड के तौर पे भी जाना जाता है, ठीक है। तो जब लेट ऑर्डोविशन पीरियड में क्या हुआ, सी लेवल का फॉल हुआ, तो उसने ट्रिगर किया रैपिड एक्सपेंशन ऑफ कॉन्टिनेंटल आइस शीट्स ऑन गोंडवाना। और ये ग्लेशिएशन क्यों हुआ, इसको भी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है, अच्छे से। तो आपने देखा कि सी फ्लोर क्या कर रहा है, सबसे हाईएस्ट था अर्ली एंड लेट ऑर्डोविशन पे। अब यहाँ पे हम आप देख रहे हो कि भाई मैं बोल रहा हूँ कि सी लेवल हाईएस्ट था अर्ली एंड लेट में, लेकिन यहाँ पे भी मैं बोल रहा हूँ कि क्या, यहाँ तो हाईएस्ट है और यहाँ मैं बोल रहा हूँ कि सी लेवल फॉल हो चुका है। तो लेट का मतलब ये है कि जब ऑनसेट ऑफ लेट, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम जो टाइम स्केल की बात कर रहे हैं वो मिलियंस ऑफ ईयर में बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जब टर्मिनल स्टेज में पहुंच गया था ऑर्डोविशन, फॉर एग्जाम्पल ऑर्डोविशन की जो स्पैन है वो क्या है अपना, 443 से 488, तो हम कह सकते हैं कि भाई 450 के आसपास जो सी लेवल था वो हाई था, लेकिन धीरे धीरे जब 488 के आसपास पहुंचने लग गया, फॉर एग्जाम्पल 485 के आसपास पहुंचने लग गया, तो सी लेवल जो था वो और ज्यादा डाउन हो चुका था, ठीक है। तो हम उसी की बात कर रहे हैं कि एंड ऑफ ऑर्डोविशन पीरियड, तो एंड मतलब 488 मिलियन के आसपास, 485 टू 488 मिलियन के आसपास ये गिर गया था, और इसकी वजह से क्या था, हमारा लैंड मास जो था कॉन्टिनेंट थे वो एक्सपोज हो चुके थे, और कॉन्टिनेंटल आइस शीट को एक मौका मिल गया था एक्सपेंशन करने का, ठीक है। तो हम अभी देखेंगे कि क्यों ये कॉन्टिनेंटल आइस शीट्स बनी उस टाइम पे, ठीक है। तो हम आगे बढ़ते हैं प्लेट टेक्टोनिक्स की तरफ, कि क्या क्या हो रहा था उस टाइम पे। सो आप ये देख सकते हैं कि ये इमेज है, मैंने हमने पहले भी देखी है, गोंडवाना, ठीक है, अवलोनिया, लॉरेंशिया, साइबेरिया, बाल्टिका, ठीक है। तो सॉरी थोड़ा गला खराब है मेरा। तो उस पीरियड पे क्या था कि अभी तक हमने देखा कि जब पेनोशिया का ब्रेकअप हुआ था लेट कैम्ब्रियन में, सॉरी लेट प्री कैम्ब्रियन में, तो उसने चार कॉन्टिनेंट बनाए थे। कैम्ब्रियन पीरियड में लगभग स्टिल था, उतनी एक्टिविटी नहीं हो रही थी, और ऑर्डोविशन पीरियड में क्या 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 हुआ, ये कॉन्टिनेंट्स जो है ये मूव करना शुरू कर लिए, ठीक है। तो अब आगे इसके बारे में पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, प्लेट टेक्टोनिक्स की कैसे कैसे गोंडवाना मूव किया। तो अभी तक के लिए इतना ही, प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, थैंक यू।